तो दिलवर भाई अफजल भाई रे करतो मैं बोल ली दिया गजब बेइज्जती है। कंट्रोल देखना नहीं जा रहा है जरा देखियो मरना है क्या भोसड़ी के? मरना तेरे को डर नहीं लगता? बहुत तेज हो रहा है। हमसे उड़ा दूंगा एक बार हाथ में आ जाए तो। हमको मारो, हमको जिंदा मत छोड़ो थानो। हम कोई मंदिर का घंटा है, अबड़ा कोई दे भी आके बजा जाता है। अबड़ा दे खत्म। अल्लाह बाय बाय, टाटा, गुड बाय, गया। भाई मजा आया, और मैं ये जो मजा है हिंदुस्तान के हर व्यक्ति को देना। इसी के साथ आज की मजदूरी यहीं खत्म करते हैं। अगर तुम्हें वीडियो पसंद आई तो लाइक मारो यार। मुझे नहीं पता, मुझे 2 मिलियन लाइक्स चाहिए, कैसे ना कैसे करके मुझे चाहिए। इतना झिला मैं कभी नहीं होऊंगा अपनी पूरी जिंदगी में जितना इसमें झिलाऊं। मुझे चाहिए ही चाहिए, तो लाइक मारो। और अगर तुम लोग नए हो तो सब्सक्राइब करो। वो जो लाल वाला बटन है उस पर फूट फेंक के मारो या फिर मोमबत्ती, मुझे नहीं पता, बस क्लिक हो जाना चाहिए। अब मैं भी जा रहा हूं, मुझे पैसों के पीछे भागना है। बाय।